Hello students, good morning. So as you all know that we had started with the unit 5 of SS, that is location and time. So today we'll be winding up the chapter. Okay, so let us continue with the remaining portions of the chapter. We had discussed about latitudes in the previous session. Okay, what are latitudes? Then we had discussed an activity which was given. You have to prepare it by using a pen, then the protractor, which is given in your textbook. Okay, so we are discussing about them. Yes, so today we'll be discussing about longitudes and the longitudinal coordinates of a place. So what are actually longitudes? Latitudes are the horizontal lines, so longitudes are the vertical imaginary lines which are drawn on a globe that run in the north south direction. ठीक है, so ये जो longitudes होते हैं they are actually vertical lines. As I told you that there are no such kind of lines on actual earth, but they are the imaginary. So these imaginary lines are actually vertical and they run in the north south direction. Okay, like that, those are known as longitudes. And the meridians of longitudes are the vertical imaginary lines running from the north pole to the south pole. They join all the places lying on the same longitude and are measured in degrees, minutes and seconds. Yes, what they do, whichever places are there which are near to or in that longitude, those are joined together via these longitudes. ठीक है, जितने भी places वो area में आते हैं उनको ये longitudes जो भी है वो इकट्ठा करके रखता है और उस पर measure करते हैं in the terms of degrees और minutes और seconds. And longitudes crisscross the latitudes at 90 degree forming the grid system which help us to locate a place on the अर्थ. और जब ये लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड मर्ज होते हैं, ठीक है, तो वो क्रिस क्रॉस होता है, मतलब क्रॉस करते एक दूसरे का, कितने डिग्री पे, 90 डिग्री पे, एंड इस तरीके से वो ग्रिड फॉर्म करते हैं. यू हैव सीन द मैथ्स नोटबुक विच यूज टू यूज व्हेन यू वर स्मॉलर चाइल्ड. ठीक है, जब आप छोटे थे तो उस टाइम पे नहीं मैथ्स की जो बुक यूज़ करते थे वो ग्रिड सिस्टम का था. आपका जो ग्राफ बुक है वो ग्रिड है, तो वैसे ग्रिड फॉर्म करते हैं अर्थ पे लैटिट्यूड्स और लॉन्गिट्यूड्स. ठीक है, जिससे हम प्लेसेस को इजीली लोकेट कर सकते हैं. लेट अस डिस्कस अबाउट मेजर लॉन्गिट्यूड्स. ओके, सो इट इज़ गिवन ऑन पेज नंबर 24. द फर्स्ट मेजर लॉन्गिट्यूड इज द प्राइम मेरिडियन, that is the which is at Greenwich. Okay, so the 0 degree longitude that passes through Greenwich in England is known as the prime meridian. जो 0 degree का longitude है जो Greenwich से पास होता है उसे हम कहते हैं prime meridian. It divides the earth into two vertical halves, that is eastern hemisphere and the western hemisphere. वो अर्थ को दो equal parts में divide करता है, east का एक hemisphere है और west का. ठीक है, इट हैज़ लॉन्गिट्यूड्स एक्सटेंडिंग अप टू 180 डिग्री ऑन बोथ ईस्टर्न एंड वेस्टर्न साइड्स. फिर ईस्ट में भी 180 लॉन्गिट्यूड्स अलग से है, वेस्ट में भी 180 अलग से है. ठीक है, सिंस इट पासिस थ्रू ग्रीनविच इट इज़ जनरली रेफर टू एज द प्राइम मेरिडियन एज वेल. ठीक है, अभी ये ग्रीनविच से पास होता है इसके लिए इसको हम प्राइम मेरिडियन कहते हैं. ओके, understood. So prime meridian means the longitude, the 0 degree longitude. Okay, जो north से south में जाता है और वो Greenwich से pass होता है जो कि England में है, उसे हम कहते हैं prime meridian. It is actually the referential point. बहुत सारे meridians है earth पे. Yes, so it will get confused as to which is the what. So we have kept a one meridian, that is which is at 0 degree. Okay, and it passes through the Greenwich in England, which is referred as the prime meridian. Or uske jaise earth it divides into two halves, eastern hemisphere and the western hemisphere, and all both the sides it will have 180 plus
meridians. Yes. Okay. Understood? Next is the international date line. What is international date line? Let us see that. Yes. Now, international date line. Okay, so what is actually the international date line? The international date line is an imaginary line drawn to the surface of the earth running from North Pole to South Pole. Okay, and it is the only 180 degree longitude. Samajh mein aaya? So, international date line is what? It is actually a longitude which is at 180 degree. वो एक ही longitude है जो 180 degree पे होता है. Understood? And when one crosses this international date line, the day and date both change. ठीक है, जब आप उस पर से cross करोगे आपका day और date दोनों change हो जाएगा. And the international date line, that is the IDL, it passes through the Pacific Ocean and separates the two calendar dates. Pacific Ocean से cover होके निकलता है और इस तरीके से वो dates को shift करता है. Yes. It is not exactly 180 degree at all places since the line crosses across several times zones. Yes. अभी ये line जो है वो अलग अलग तरीके से cross होता है. ठीक है, इसके लिए exactly 180 degree नहीं है हर जगह. ठीक है, and this is because of it, if it is drawn straight. Yes. Now if the IDL, that is the international date line, अगर वो हम straight construct करेंगे तो फिर क्या होगा, कुछ कुछ island पे दो date और time आ जाएगा, तो वो confusion create कर सकता है. इसके वजह से कुछ कुछ island पे से straight जाता है, जैसे ही water bodies आता है वहाँ पे वो टर्न्स लेके zigzag होके फॉर्म होकर निकलते हैं. इसके लिए इंटरनेशनल डेट लाइन का जो फोटो दिया है विच इज़ ऑन पेज नंबर 24, यू कैन सी इट इज़ नॉट अ स्ट्रेट लाइन, इट्स अ zigzag लाइन. सो व्हाई इज़ इट zigzag? बिकॉज येस, इफ इट पासस इन अ स्ट्रेट वे देन दैट प्लेस माइट हैव टू डेज एंड डेट विच माइट क्रिएट chaos इन them. Therefore they have two. That is the reason the international date line that goes in a zigzag form rather than in a straight line. Okay. Next is on page number 25, an explanation is given below the table about that activity. That is, sun is the biggest clock on the earth, that you all know. The time at any place is decided by the position of the sun in the sky. Yes, sun ka jo position hai sky mein, us pe se hum determine karte hai us jagah ka time. Yes, and also we take one more thing into consideration, that is the longitude. Longitude or sun ka jo position hai earth pe, us pe se hum consider karte hai the time. Okay, the earth completes one rotation in 24 hours, that you all know. There are 360 longitudes, 180 meridian, prime meridian ke east side se 180 jayega aur west side se 180. So total there are 360 longitudes. That means 15 longitudes pass by the sun in 1 hour. 1 hour में 15 longitudes cover होके निकलते हैं. One longitude takes 4 minutes to rotate. Thus, there is a difference of 4 minutes between the two adjacent longitudes. Therefore, the time in different places of the earth varies as per their longitudes. ठीक है, अभी हमने ऐसा कहा कि मेरिडियन के ईस्ट में 180 है और वेस्ट में भी 180 है. दिस वी हैव लर्नड. ओके, इसका मतलब टोटल कितना हुआ, 360. यस, इन दिस वे इट स्टेट्स दैट 15 लॉन्गिट्यूड हैज़ टू पास इन 1 hour अराउंड द सन. यस, सो वन लॉन्गिट्यूड शुड टेक हाउ मच टाइम, 4 minutes. सो दैट इज़ व्हाट दे आर सेइंग. इसके लिए जो टाइम ड्यूरेशन होता है वो थोड़ा सा वेरी करेगा अर्थ पे प्लेसेस के बीच में. देर कैन बी सम वेरिएशंस इन रिस्पेक्ट ऑफ टाइम. ओके, अंडरस्टूड.
लोकल टाइम. लोकल टाइम कैसे डिटरमाइन किया जाता है? सो लोकल टाइम ऑफ अ प्लेस इज डिटरमाइंड बाय व्हाट? विद रेफरेंस टू द पाथ ऑफ द सन इन द स्काई. स्काई में सन का जो पोजीशन है उसके हिसाब से एक प्लेस का हम लोकल टाइम डिसाइड करते हैं. ठीक है, ऑन द बेसिस ऑफ दैट ओनली वी डिसाइड द लोकल टाइम ऑफ दैट पर्टिकुलर प्लेस. इट डिफर्स बाय 4 मिनट्स विद एवरी 1 degree लॉन्गिट्यूड. वी हैड डिस्कस बिफोर दैट 1 longitude विल टेक 4 मिनट्स टू रोटेट. ठीक है, एक लॉन्गिट्यूड को 4 मिनट लगेंगे कम्प्लीटली रोटेट होने में. ठीक है, तो उसी तरीके से हम बता सकते हैं कि 1 degree के लॉन्गिट्यूड का डिफरेंस, मतलब 4 मिनट का डिफरेंस आएगा हर एक लॉन्गिट्यूड के बीच में. वही बताया है कि टोटल इतने लॉन्गिट्यूड से ईस्ट में, इतने लॉन्गिट्यूड से वेस्ट में, वो हर एक लॉन्गिट्यूड के बीच में 4 मिनट का गैप आता है, क्योंकि वो एक लॉन्गिट्यूड को 4 मिनट लगते पूरा रोटेट होने में. तो वही वो बोलते हैं कि इसके लिए प्लेसेस में भी जो अलग अलग लॉन्गिट्यूड पे है उनमें भी 4 मिनट का डिफरेंस आ सकता है. ठीक है, व्हेन एनी लॉन्गिट्यूड फेस द सन डायरेक्टली इट वुड बी 12 noon इन ऑल द प्लेसेस ऑन दैट लॉन्गिट्यूड. जब कोई भी प्लेस है जो लॉन्गिट्यूड में जब सन आता है तब उसको फेस करते हो, तो जितने भी प्लेसेस वो लॉन्गिट्यूड में आते हैं वो सबका 12 noon चल रहा होगा. इन दिस वे द लोकल टाइम ऑफ द प्लेस इज डिसाइडेड अकॉर्डिंग टू अ mid noon. ठीक है, सिमिलरली द लोकल टाइम ऑफ अ पर्टिकुलर प्लेस इज ऑल्सो डिसाइडेड अकॉर्डिंग टू द पोजिशन ऑफ द सन इन द स्काई. येस, दैट इज द mid noon. द प्लेसेस लोकेटेड ऑन द सेम लॉन्गिट्यूड हैव द सेम टाइम एंड द प्लेसेस लोकेटेड डिफरेंट लॉन्गिट्यूड्स इन द सेम कंट्री हैव डिफरेंट टाइम्स. एक ही कंट्री में अगर दूसरा स्टेट हो या डिस्ट्रिक्ट हो वो दूसरे लॉन्गिट्यूड में आएगा, तो उनमें भी टाइम वेरिएशंस दिखा सकते हैं. येस, दे विल डिफर इन 4 मिनट ड्यूरेशन, क्योंकि उनका लॉन्गिट्यूड अलग है. अंडरस्टूड? सो दैट इज वॉट इज लोकल टाइम. इट इज डिटर्माइंड बाई द विद रेफरेंस द पाथ ऑफ द सन इन द स्काई. ऑन द बेसिस ऑफ दैट वी डिटर्माइन द लोकल टाइम ऑफ अ पर्टिकुलर प्लेस. एंड अलग अलग लॉन्गिट्यूड में भले एक ही कंट्री हो, एक ही स्टेट हो, लेकिन प्लेस अगर दूसरे लॉन्गिट्यूड में आ गया, देर विल बी डिफरेंस इन देयर टाइम जोन. 4 मिनट डिफरेंस विल बी देयर. ओके, नेक्स्ट इज द स्टैंडर्ड टाइम. येस, नाउ वॉट इज एक्चुअली द स्टैंडर्ड टाइम? ट्राई टू अंडरस्टैंड दैट. Each meridian has its own local time and some countries have more than one meridian passing through them. हर एक meridian का, ठीक है, हर एक meridians जो होते हैं longitudes, उनका अपना एक specific local time होता है. And कुछ कुछ country में एक से ज़्यादा meridians pass होते हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल, इंडिया हैज़ 30 meridians पासिंग थ्रू इट. हमारा खुद का कंट्री का हमनी मेरिडियंस आ गए 30. सो अगर इतने सारे मेरिडियंस जाएंगे तो डेफिनेटली इट विल क्रिएट अ केओस. ओके, कन्फ्यूशन होगा कि कौन सा लोकल टाइम हम फॉलो करें. सो ऐसे कन्फ्यूशन को दूर करने के लिए देर इज़ अ नीड टू हैव 1 central meridian फॉर द होल कंट्री. इसके लिए कि अलग अलग लोकल टाइम्स आएगा तो वह कन्फ्यूजन और क्रिएट करेगा, तो वो ना हो इसके लिए कंट्री का एक सेंट्रल मेरिडियन होता है जो पूरे कंट्री को फॉलो करना होता है. दिस इज़ द स्टैंडर्ड मेरिडियन ऑफ दैट कंट्री. इट इज़ सेट विथ रिस्पेक्ट टू द ग्रीनविच मेरिडियन ऑफ मेरिडियन टाइम और GMT. ठीक है, तो इसको हम कहते हैं स्टैंडर्ड मेरिडियन. दैट इज लोकल टाइम जो है वो डिफर करते रह सकता है जिससे कन्फ्यूजन होगा, तो इसके लिए हम एक सेंट्रल मेरिडियन सेटअप करते हैं जो कंट्री के एकदम मिडल से जाता है. ठीक है, एकदम सेंटर से वो मेरिडियन पास होता है और उसको हम कंसिडर करते हैं स्टैंडर्ड मेरिडियन or standard time of that country. This means that the time is fixed on the basis of a particular longitude in the country. Yes, the standard time of the country is decided on the basis of our country, India. It is how it is decided? It is decided on the basis of 82.5 degree east longitude. Okay,
विच पासेस थ्रू द अलाहाबाद इन उत्तर प्रदेश, होता है हमारा स्टैंडर्ड मेरिडियन. ओके, दिस मीन्स दैट इफ इट इज़ 12 नून इन अलाहाबाद, इट इज़ 12 नून एवरीवेयर इन द कंट्री. अगर अलाहाबाद में दोपहर के 12 बज रहे तो पूरे कंट्री में कभी भी जाऊँगी तो 12 ही बजेगा. इससे क्या है कि एडमिनिस्ट्रेशन प्रॉपरली चल सकता है, वरना उनको केओस और कन्फ्यूजन क्रिएट होता है. सो स्टैंडर्ड टाइम कैसा है कि बहुत सारे लोकल टाइम होता है तो इट विल क्रिएट कन्फ्यूजन. इसके लिए एक मेरिडियन जो सेंट्रल ऑफ द कंट्री से पास होता है उसको हम स्टैंडर्ड कंसिडर करते हैं, ठीक है, एंड उस पर से हम स्टैंडर्ड टाइम डिराइव किया जाता है. ओके, दैट्स इट. सो स्टूडेंट्स, वी हैव एंडेड अप द चैप्टर हियर. Yes, so if you have any doubts regarding any of the concepts, do let me know and I'll be sending you the exercise as well. Go through it, write it in your notebook. Okay, have a nice day.